लास्ट वीडियो में बताया था हमारी कार की डील करेगी इंश्योरेंस कंपनी। इंश्योरेंस में फुल कवरेज होना चाहिए तभी इंश्योरेंस कंपनी टोविंग के चार्जेस पे करेगी। लकीली हमारा वो था। काफ़ी कॉल करने के बाद इंश्योरेंस कंपनी ने कुछ 4 दिन बाद टोविंग चार्जेस पे करके पहुंचाया कार को सर्विस सेंटर में। कितने चार्जेस इम्पाउंडिंग लॉट में दिए वो हमें पता नहीं चला। फिर इंश्योरेंस वालों ने एक इमेज भेजी और बोला हमने कार को सर्विस सेंटर में रख दी है। ये सारा प्रोसेस लेट इवनिंग में हुआ। नेक्स्ट डे हमने कॉल किया सर्विस सेंटर में। सर्विस सेंटर वालों ने बोला हमारे पास कार की कोई डिटेल नहीं है। वापिस और एक नया टेंशन, कार गई कहाँ? अगर सर्विस सेंटर में कोई डिटेल नहीं है तो उन लोगों ने सही जगह तो कार को रखी है ना। कार मिलने के बाद भी अभी तक कार घर नहीं आई। हो क्या रहा है कार के साथ? सर्विस सेंटर वालों को कार मिली या नहीं? और कार घर कब आएगी जानने के लिए बनी रहिए जब भी मैं यूएसए के साथ। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।